बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू बहावलपुर किचन। आज हम बनाने जा रहे हैं दाल माश के भले। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे और स्पंजी बने हैं। आप देख सकते हैं बीच में जाल आपको नजर आ रहा होगा। चलिए अपनी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ मेरे पास 2 कप दाल माश है जिसे मैंने 2.5 घंटे के लिए भिगो दिया था। इसको ब्लेंड करते हुए इसमें 1 कप पानी शामिल करेंगे। इतना ब्लेंड करना है कि ये फ्लफी हो जाए और इसको इतना ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना कि इसमें लेस पैदा हो जाए। दाल ब्लेंड हो चुकी है। अब इसमें 1 टीस्पून जीरा और 1 टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे। 1 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे। 2 टेबलस्पून हरी मिर्चों का पेस्ट ऐड करेंगे। 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टेबलस्पून सॉल्ट और अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। एक टीस्पून बेकिंग सोडा। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। आप देख सकते हैं बबल्स भी बन रहे हैं और जाल भी बन रहा है। इसका मतलब है आपका मिक्सचर बिल्कुल सही है। एक वोक लेंगे जिसमें ऑयल डालकर गरम कर लेंगे। छोटी छोटी बॉल्स बनाकर ऑयल में डालनी है। मिड टू लो फ्लेम पर फ्राई करना है ताकि अंदर से भी अच्छे से पक जाएं और लाइट गोल्ड कलर आते ही इसे हम उतार लेंगे। आप देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लाइट कलर आ चुका है, फूल भी चुके हैं। अब हम इन्हें निकाल लेंगे। बहुत सॉफ्ट स्पंजी मज़ेदार भले तैयार हो चुके हैं। आप अपनी मर्जी के मुताबिक इन्हें नमकीन या मीठे बना सकते हैं। मैं यहाँ पर मीठे बनाऊंगी। यहाँ मैंने रूम टेम्परेचर पर पानी लिया है जिसमें मैंने भले सोक कर लिए थे। अब इन्हें निकाल रही हूँ। यहाँ मेरे पास आधा किलो दही है। शुगर आप अपनी मर्जी के मुताबिक एडजस्ट कर सकते हैं। इसे डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और इसका मेन इंग्रेडिएंट होता है बलाई। आप बलाई यूज़ करें। मैं इसमें हाफ कप बलाई यूज़ कर रही हूँ। इसे डालकर अच्छे से ब्लेंड करेंगे। इसी के साथ साथ मेरे पास है यहाँ इमली और आलू बुखारे की मीठी चटनी, वो इस पर डालेंगे और चाट मसाला डालकर सर्व करेंगे। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। मुझे अपनी दुआ में ज़रूर याद रखें। कीप वॉचिंग, स्टे विद अस। गॉड ब्लेस यू। अल्लाह हाफिज़।